آية للمغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صلوات پڑھیں محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، بارئ الخلائق أجمعين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وشفيع المذنبين وحبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. أما بعد، فقد قال الله الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم: ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم من ظالمين أنفسهم ومنهم من يقصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. صلوات بھیج دیں محمد و آل محمد. پروردگار عالم حق محمد و آل محمد علیہ السلام تمام مرحومین کی مغفرت فرمائے. پروردگار عالم بالخصوص سید حیدر رضا نقوی صاحب، اسد رضا مرحوم اور حسن رضا مرحوم، حسین علی نقوی مرحوم، ان کی والدہ مرحومہ، آپ سب کے مرحومین اور میرے مرحومین کی مغفرت فرمائے. ان سب کو اعلیٰ علیین میں جگہ عطا فرمائے. پروردگار اس وقت تک ہمیں موت نہ دے جب تک وہ ہمیں معاف نہ فرما دے. تمام بیماروں کو شفا عطا فرمائے. پاکستان اور عالم اسلام کی حفاظت فرمائے. پروردگار ہماری دعاؤں کو مستجاب فرمائے. جو جو دعائیں آپ لے کے آئے ہیں پروردگار، سب کی دعاؤں کو مستجاب فرمائے. ہمارے آقا، ہمارے مولا، ہمارے ولی نعمت حضرت حجت کے ظہور پرنور میں تعجیل فرمائے اور ہمیں ان کی دعاؤں میں شامل فرمائے. بلند تر صلوات بھیج دیں. سورہ مبارکہ فاتر 35واں سورہ ہے اور 22واں پارہ، اس کی 32ویں آیت پڑھنے کی سعادت حاصل کی ہے. ارشاد ہے: ثم اورثنا الکتاب الذین اصطفینا من عبادنا. حرف ثم عربی میں جو آتا ہے وہ کسی بات کی بات کو بتانے کے لیے آتا ہے کہ بعد میں کیا ہوگا. توجہ فرمائیں گے، جو واقعہ بعد میں ہونا ہوتا ہے اس کو بتانے کے لیے حرف ثم آتا ہے. اس سے جو پہلی آیت ہے وہ یہ ہے کہ والذی اوحینا الیک من الکتاب هو الحق، کہ حبیب جو اللہ نے کتاب آپ کو دی ہے، جو قرآن آپ کو دیا ہے وہ حق ہے. اب مسئلہ رسول اللہ کی زندگی کا نہیں ہے، توجہ چاہ رہا ہوں، رسول اللہ کی زندگی کا مسئلہ نہیں ہے، چونکہ کتاب یعنی قرآن کریم حضور پہ نازل ہوا، وہی صاحب کتاب ہیں. اصل مسئلہ ہے حضور کے بعد کا، کہ رسول اللہ کے بعد یہ کتاب کس کو ملے گی. یعنی قرآن کی اصطلاح میں کتاب کا یعنی قرآن کا وارث کون ہوگا، اور جو وارث قرآن ہوگا وہی وارث محمد مصطفیٰ ہوگا. لہذا پروردگار فرما رہا ہے ثم اورثنا الکتاب الذین اصطفینا من عبادنا، کہ حبیب آپ کے بعد اس کتاب کے جو وارث بندے ہوں گے انہیں ہم نے خود چن لیا ہے. یعنی کسی کو بھی اس مسئلے میں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے کہ رسول اللہ کے بعد قرآن کا وارث کون ہوگا، اس کتاب کو کون سنبھالے گا، اس کتاب کی تشریح کون کرے گا،
खुदावंद आलम ने फरमाया है कि सुम्मा और असनल किताब, हबीब आपके बाद इस किताब के वारिस वो मेरे बंदे होंगे इस्तफैना, जिन्हें मैंने खुद चुन लिया है। यानी कुरान के वारिस किसी शूरा के सपुर्द नहीं किया जाएगा कि वो चुने। कुरान के वारिस चुनने के लिए किसी इजमा की जरूरत नहीं है, कोई कमेटी नहीं बनाई जाएगी, या तलवार के जोर पर किसी को वारिस नहीं बनाया जाएगा। कुरान का वारिस खुदावंद आलम बनाएगा और खुदा अपने इस्तफा के जरिए से बनाएगा। इस्तफा यानी चुन लेना। देखिए तीन लफ्ज इस्तेमाल होते हैं, तवज्जो फरमा रहे हैं। मसलन शुरू में ही बता देता हूँ, आपने कोई गुलदस्ता बनाना हो, बाग में जाएंगे, पहले फूलों को पसंद करेंगे कि भाई ये फूल भी लेना है, ये फूल भी लेना है, ये फूल भी लेना। उसके बाद उनको चुन लेंगे, चुनने के बाद गुलदस्ता बनाएंगे। ये जो पसंद करना होता है इसे अरबी में मुर्तजा कहते हैं, और ये चुन लेना जो होता है इन्हें मुस्तफा कहते हैं, और जो सजा के गुलदस्ता बना दिया जाता है उसे मुजतबा कहते हैं। तो मुर्तजा भी इसी घराने में मिलेंगे, मुस्तफा भी यहीं मिलेंगे, मुजतबा भी यहीं मिलेंगे। सलवात भेज दे मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। तो परवरदिगार फरमाता है हमने चुन लिया है। अब खुदावंद आलम इंसानों के जहन पर एक सवाल छोड़ देता है, और उसका अंदाज यह है कि कहीं फरमा देता है कि भाई तुम खुद फैसला कर लो, वो सवालिया अलामत होती है। कहीं यह है कि जुमला ऐसा होता है कि देखने में सीधा साधा है लेकिन इंसानों की अकल का अल्लाह ताला टेस्ट ले रहा होता है। फरमाया मेरे बंदे तीन किस्म के हैं, मिनहुम जालिमुन, जालिमुन नफ्सी, कुछ वो हैं जो अपने नफ्सों पर जुल्म करने वाले हैं। देखिए खुदा ने वारिस किताब चुन लिए हैं, मिन इबादेना, हमने अपने बंदों में से चुना है। फिर आगे फरमा रहे हैं मेरे बंदे तीन किस्म पर हैं, फमिनहुम जालिमुन नफ्सी, कुछ वो हैं जिन्होंने अपने नफ्सों पर जुल्म किया हुआ है, व मिनहुम मुक्तसिदुन, कुछ वो हैं जो दरमियाना रो हैं, मियाना रो हैं, व मिनहुम साबिकुन बिल खैरात बिइज़्निल्लाह, और कुछ वो हैं जो हर नेकी में सबसे आगे हैं। साबिकुन बिल खैरात, मुसाबिका लगा हुआ है, सबसे आगे हैं खैरात में यानी नेकियों में, हर बेहतरीन काम में सबसे आगे हैं, और वो भी बेइज़्निल्लाह, खुदावंद आलम के हुक्म से, उसके इज़्न से, उसकी इजाजत से वो साबिकुन बिल खैरात हैं, हर कार्य खैर में, हर नेकी के अमर में सबसे आगे हैं। परवरदिगार फरमाता है ज़ालिका हुवल फजलुल कबीर, यही अल्लाह का सबसे बड़ा फजल है। यानी तीन किस्म के बंदे अल्लाह ने रखे हमारे सामने, तवज्जो फरमा रहे हैं। कुछ वो हैं जो जालिमो नफ्स ही, अपने नफ्सों पर जुल्म किए चले जा रहे हैं। जुल्म नफ्स, अपने नफ्स पे जुल्म का माना यह है कि वो सरासर गुनाहों में डूबे हुए हैं, मुसलसल गुनाह पे गुनाह किए जा रहे हैं। वमिनहुम मुक्तसिदुन, कुछ मियाना रो हैं, गुनाह भी कर लेते हैं, अच्छे काम भी कर लेते हैं, हाँ दरमियाना रो हैं, ना बिल्कुल ही गुनाहगार हैं ना बिल्कुल ही बेगुनाह हैं, कभी गुनाह भी हो जाते हैं कभी नेकियां भी कर लेते हैं, दूसरी कैटेगरी है। तीसरा फरमाए साबिकुन बिल खैरात, वो हैं जो हर नेकी में सबसे आगे हैं। यानी ये बताने का मकसद ये है कि अब तुम खुद फैसला करो कि वो वारिस किताब कौन हो सकते हैं जिनका हमने इंतखाब किया है। अब हमें नहीं पता कि दुनिया क्या फैसला करेगी, क्योंकि आपको पता है कि लोग तो बस सरसरी तौर पे गुजर जाते हैं, और नाराज़गी हमारे से ये होती है कि जी इनका तो कुरान ही अलग है, तशय्यों का तो कुरान ही और है, ये उस कुरान को नहीं मानते जिसको अम्मतुल मुस्लिमीन मानते हैं। हालांकि कहने की बात यह है कि ये कुरान है ही हमारा,
दुनिया तो खामखा पीछे लगी हुई है, दर हकीकत ये कुरान है ही हमारा, इसलिए कि नबी मुकर्रम ने किसी और के लिए नहीं कहा, मेरे इमाम अव्वल के लिए फरमाया अल कुरान व अली व अली व अल कुरान। लें यतफर्रका हत्ता यरिद अलैल हौज़, अली को कुरान से और कुरान को अली से क़यामत तक जुदा किया ही नहीं जा सकता। तो यकीनन साहिब अकल ये कहेगा कि जो मुसलसल गुनाहों में मुबतला हैं वो तो हरगिज़ वारिस किताब नहीं हो सकते, उनको तो अल्लाह चुन ही नहीं सकता किताब का वारिस बनाने के लिए। जो मियाना रो हैं वो भी ज़ाहिर है ये सलाहियत तो नहीं रखते, क्योंकि उनकी ज़िंदगी में गुनाह भी हैं, ठीक है तौबा भी कर लेते हैं, लेकिन नक्शे गुनाह दामन पे रह जाता है। तो गुनाहगार भी किताब का कुरान का वारिस नहीं हो सकता, क्योंकि किताब भी मासूम है। लोग कहते हैं ना कि कोई मासूम होता नहीं है, ये एक नज़रिया पाया जाता है कि इस कायनात में कोई मासूम नहीं। रसूलुल्लाह को भी बस शरीयत पहुंचाने के मसले तक मासूम मान लेते हैं कि वो शरीयत पहुंचाने में खता नहीं करते। और अर्ज करूं, मैं आप जानते ही हैं माशाल्लाह मजालिस में जिक्र होता है, तशरीह शरीयत में मासूम नहीं मानते, तवज्जो चाह रहा हूं, यानी वो कहते हैं हुक्म पहुंचाने में तो खता नहीं करते, लेकिन जब उस मसले की जब उस हुक्म की तशरीह करेंगे तो उसमें खता हो जाती। यहां तक नजरिया, लेकिन कुरान के बारे में तो मानते हैं ना ला रैब फी, भाई तर्जमा करने वाले से गलती हो सकती है, तफसीर करने वाले से गलती हो सकती है, तशरीह करने वाले से गलती हो सकती है, पढ़ने वाले से गलती हो सकती है और हिफ्ज करने वाले से गलती हो सकती है, लेकिन जो मतन कुरान है, जो आयात कुरानिया है, इसमें तो गलती का इम्कान ही नहीं है ना। जब खुदा कह दे कि ज़ालिकल किताबु ला रैब फी, इसमें कोई रैब है ही नहीं, किसी खता का इसमें इम्कान ही नहीं है, तो फिर कैसे मुमकिन हो सकता है कि वारिस किताब में ऐब मौजूद हो। जब किताब मासूम है तो वारिस किताब को भी मासूम होना चाहिए। तो जाहिर है जो दरमियाना रो मुसलमान है, कभी गलती हो गई कभी ठीक कर लिया, कभी नेकी हो गई कभी बुराई हो गई, तो अकली तौर पर ये भी वारिस किताब नहीं हो सकते। तो एक ही सूरत बाकी रहती है और इसी पर सबको तस्लीम करना चाहिए कि किताब के वारिस अल्लाह के वो मुस्तफ़ा बंदे होंगे जो साबिकुन बिल खैरात हो, जिनकी ज़िंदगी में कहीं कोई मासियत का तस्वर भी नहीं किया जा सकता। और हजरत इमाम मोहम्मद बाकिर अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि साबिकुन बिल खैरात हम आले मोहम्मद हैं, हर खैर में आगे। और जो मुक्तसिद हैं, दरमियाना रो हैं, गलतियां भी हो जाती हैं, अच्छे काम भी कर लेते हैं, फरमाया वो हैं जो हमारे दामन से वाबस्ता हैं, और जो जालिमों ने नफ्स ही हैं वो हैं जिन्होंने हमारा दामन छोड़ दिया है, यानी जिन्होंने आले मोहम्मद को छोड़ दिया। वो कल भी जालिम थे, वो आज भी जालिम हैं, वो कुरान की नस के मुताबिक क़यामत तक जालिम रहेंगे। तो इस आयत ने बताया कि किताब के वारिस हैं, किताब बेवारिस नहीं है, और जाहिर है कि अल्लाह ने उनको मुस्तफ़ा किया, अल्लाह ने उनको चुना है। ये ज़िकात का महीना है और इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम का महीना है। मामून रशीद ने हज़रत इमाम अली इब्ने मूसा रज़ा अलैहिस्सलाम से पूछा कि आपको क्या फ़ख्र हासिल है, तवज्जो फरमाएंगे, क्या फ़ख्र है आपको कि आप आले मोहम्मद अपने आप को बहुत ही हमसे बाअज़मत समझते हैं। ठीक है आप औलाद रसूल खुदा हैं, ये एक फजीलत है, लेकिन ये फजीलत आपके इख्तियार में नहीं थी, किसी के यहाँ पैदा हो जाना ये किसी भी बंदे का इख्तियार नहीं है, ये अल्लाह की मशीयत है, जिसको जिस घर में पैदा कर दी। शेख सदूक ने इस रिवायत को नकल किया।
कि आले रसूल हो जाना, रसूलुल्लाह की बेटी की औलाद हो जाना एक फजीलत है, लेकिन ये फजीलत आपकी जाती नहीं है, यानी इसमें आपका कोई अमल दखल नहीं, ये अल्लाह ताला की मशीयत है, उसने आपको इस घराने में पैदा कर दिया। उम्मत पे आपको क्या फख्र हासिल है, क्या इफ्तखार है आपको, किस चीज में आप सारी उम्मत मुस्लिमा से अपने आप को मुमताज समझते हैं? इमाम ने फरमाया हम अपने आप को मुमताज नहीं समझते, अल्लाह ने हमें मुमताज बनाया है। हम नहीं फख्र करते, हम ये नहीं कहते कि हमारा ये इफ्तखार है, मगर अल्लाह ने हमें इफ्तखार बख्शा है। वो पूछता है ये कैसे? आपने फरमाया क्या इफ्तखार समझना चाहता है, किस किस्म का इफ्तखार कि हमें जो हासिल है या हम जो उम्मत से मुमताज हैं किस तरीके से तू जानना चाहता है? उसने कहा कोई कुरान से दलील तो दें कि आपको अल्लाह ने सारी उम्मत से मुमताज और काबिल फख्र बनाया है। आपने 12 आयतों से इस्तदलाल किया है, अदद भी 12 है इमामों का, इमाम ने 12 आयतों से, और उसके बाद फरमाया आयात और भी हैं, तेरी ज़र्फियत इतनी नहीं है कि तू बर्दाश्त कर सके। पहली आयत जो मेरे मौला ने पढ़ी वो यही आयत थी, आपने फरमाया सुम्मा और असनल किताब अल्लज़ीन अस्तफ़ैना मिन इबादिना, ए मामून रशीद, अल्लाह ने किताब के वारिस बनाने के लिए हमारे घराने का इंतखाब किया है, हमें वारिस कुरान बनाया है पैगंबर इस्लाम के बाद। उसने कहा ये आपका इंतखाब कैसे है, किस तरीके से आपका इंतखाब है वारिस किताब होने के लिए और साबिकुन बिल खैरात होने के लिए? क्योंकि आपने पूरी आयत पढ़ी तो इमाम रजा अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि खुदा का हुक्म पैगंबर इस्लाम को ये नहीं था सबसे पहले कि पूरी मिल्लत अरब से कलिमा पढ़वाइए। अल्लाह ने जब फरमाया कि ऐलान रिसालत कर दें तो खुदा ने यह नहीं फरमाया कि हबीब पूरी अरब मिल्लत को आप कलिमा पढ़वाएं मुसलमान बनाएं, हत्ता कि यह भी नहीं फरमाया कि पूरे मक्के के रहने वालों से कलिमा पढ़वा के इनको दावत इस्लाम दें, बल्कि फरमाया वानजर अशीरत अकल अकरबीन, हबीब सबसे पहले अपने अकरबा को बुलाकर उन्हें दावत इस्लाम दें, जो आपके रिश्तेदार हैं, कुरैश से ताल्लुक है, आपके कबीले के लोग हैं। हाँ, अकरबीन की बात है, कुर्बा की बात नहीं है, तवज्जो चाहता। कहे अनजर अशीरत अकल अकरबीन, अनजर अशीरत अकल कुर्बा नहीं कहा खुदावंद आलम ने, कहे अकरबीन को दावत इस्लाम दे, कुर्बा की बात नहीं है, अकरबीन और हैं, कुर्बाए मोहम्मद और हैं, इसलिए कि कुर्बा तो वो हैं जिनकी मोहब्बत और मवद्दत को अल्लाह ने सब पर वाजिब करार दिया है। सलवात भेज दे मोहम्मद आलम। फरमाया वानजर अशीरत अकल अकरबीन, सबके अजहान में मौजूद हैं बातें कि सबसे पहले रसूल खुदा ने अपने जो अजीज थे, कुर्बा थे, ये रिश्तेदार थे, अकरबीन थे, उनको दावत इस्लाम के लिए दावत दी। ज़ुल-अशीरा पढ़ना मकसूद नहीं है, सबके अजहान में मौजूद है, लेकिन एक तो इशारा ज़रूरी होता है ना करना, भाई खाया और अबू लहब समझ गया है। बाज़ निगाहें बड़ी तेज़ होती हैं, इब्तिदा को देख के इंतहा तक पहुंच जाते हैं, है नहीं? कुछ लोग समझ जाते हैं कि मोहम्मद अब क्या कहने वाले हैं, और कुछ लोग समझ जाते थे मोहम्मद क्या लिखवाने वाले हैं। जिन्होंने ये समझा कि ये क्या कहने वाले हैं, कहा मोहम्मद की बात ना सुनना, हाँ ये कुछ ऐसा कहेगा जादू कर देगा, तुम्हारी बीवियां तुमसे अलग हो जाएं। और जिन्होंने सोचा था, समझ लिया था कि ये क्या लिखवाने वाले हैं, उन्होंने कहा ये कागज कलम मांग रहे ये ना देना, जानते थे क्या लिखवाएंगे मोहम्मद मुस्तफा। तो दावत की खाया,
हुजूर कुछ कहने लगे, अबू लहब ने सारा मजमा मुंतशिर कर चले गए। दूसरे दिन हुजूर ने कहा फिर आ जाना, फिर आए, खाना खाया। अबू लहब ने फिर कहा मेरे भतीजे की बात ना सुनना, देख नहीं रहे खाना एक बंदे का होता है और 40 अरब सरदार, वो भी कुरैश के सरदार, खा के पेट भर के चले जाते हैं, खाना उतने का उतना पड़ा हुआ है। तीसरे दिन फिर हुजूर ने जाते हुए कहा कल फिर आना। कितना ज़र्फ़े मोहम्मद मुस्तफ़ा वसी है, अल्लाह ने भी कहा होगा मेरे हबीब इनको खिला, ये सदियों के भूखे अरब हैं, इनको खिला, इन्हें पता चले कि मोहम्मद के दीन में खाने को मिलता है। तीसरे दिन फिर खाया, फिर हुजूर उठ रहे, अबू लहब ने फिर कुछ कहना चाहा, मगर वो हस्ती जो दो दिन से बर्दाश्त कर रही थी, क्या हिल में अबी तालिब अलैहिस्सलाम था, आज जनाब अबू तालिब से बर्दाश्त नहीं हो रहा है। अबू लहब का हाथ पकड़ के बिठाया, फरमाया मालका व मोहम्मद, अपने आप को भी देख, मेरे मोहम्मद को भी देख। और उस मजमे से फरमाया कि दावतें खा रहे हो मगर मेरे भतीजे की बात नहीं सुनते, आज तुम में से कोई अपनी जगह उस वक्त तक नहीं छोड़ेगा जब तक मेरा भतीजा मोहम्मद अपनी बात को मुकम्मल ना कर ले। अब कौन उठे, अब कौन उठे, वहां तो अब अबू तालिब का पहरा लग गया है, अब किसी में हिम्मत नहीं है कि अपनी जगह छोड़े, आज तो बात सुननी पड़ेगी, इसलिए कि सैयदुल बतहा का ये हुक्म है कि जब तक मेरा मुस्तफ़ा अपनी बात को मुकम्मल न कर ले कोई अपनी जगह छोड़ नहीं सकता। सब खामोश बैठे हैं और फिर जनाबे अबू तालिब मुड़े सरकार दो आलम की तरफ और कहा कुम या सैयदी व मौलाई बल्लिग़ अम्र रब्बे का, हे मेरे सैयद व मौला, अपने रब का पैगाम पहुँचाइए। ज़मीन पर सबसे पहले मोहम्मद मुस्तफ़ा को अगर सैयद कहा है तो अबू तालिब ने, मौला कहा है तो अबू तालिब ने। अल्लाह किसी का एहसान नहीं रखता, खुदा ने कहा होगा अबू तालिब तूने 40 कुफार के सामने मेरे मोहम्मद को मौला कहा है, मैं 1,25,000 हाजियों से तेरे बेटे को मौला मनवा के रहूंगा। तो ये ज़ुल-अशीरा है, दावत हुई है इस्लाम की, दावत पहली दावत। ये इमाम रजा का इस्तदलाल हो रहा है, उयून अखबार रजा में जाके देख लें। तो आपने फरमाया कि फिर उसके बाद रसूल खुदा ने फरमाया कि मैं तुम्हारे लिए एक दीन लाया हूं, अय्यकुम युआज़िरुनी फी हाज़ल अम्र। अभी किसी से ये नहीं कहा कि तुम में से कलिमा कौन पढ़ेगा, मेरे दीन को कबूल कौन करेगा। सबसे पहले आपने सवाल डाला है अय्यकुम युआज़िरुनी फी हाज़ल अम्र, इस दीन को पहुंचाने में मेरी मदद कौन, मेरी मदद कौन करेगा, मेरा मददगार कौन होगा। हैं ये साबिकुन बिल खैरात, इमाम रजा ने फरमाया अब वहां बताइए सबसे पहले उठ के मोहम्मद मुस्तफ़ा से नुसरत का दावा किसने किया। देखिए साबिक यानी सबकत लेने वाला, तवज्जो फरमाइए, सलवात भेज दे मोहम्मद वाले। इसको साबिक, साबिक यानी सबकत लेने वाला। हमारी उर्दू में साबिक कहते हैं बाद वाले को, साबिक सदर, साबिक वजीर आजम। अरबी में साबिक होता है सबकत लेके सबसे आगे आने वाला। देखिए सूरह मुबारक वाकया में भी इंसानों की तीन कैटेगरी बताई हैं, कुन तुम अजवाजन सलासा, तुम दुनिया में भी तीन किस्म के लोग थे तो अब कयामत में भी तीन किस्म के लोग हो, असाबुल यमीन मा असाबुल यमीन, दाएं हाथ वाले जिनको दाएं हाथ में नामा अमाल मिलेगा कितने अच्छे हैं ये असहाब यमीन, व असहाबुल मशमा मा असहाबुल मशमा, जिन्हें उल्टे हाथ में मिला नामा अमाल कितने बुरे हैं ये लोग। यानी एक किस्म के वो हैं, वो असहाब का लफ्ज साथ में रखना है आपने, असहाबुल यमीन कुछ अच्छे सहाबा हैं,
कुरान कह रहा भाई कुछ दाएं हाथ वाले असहाब हैं जिन्हें कयामत में नामा अमाल मिलेगा और दाएं हाथ में मिलेगा। वह असहाबुल मशमा, कुछ वो हैं जिनको उल्टे हाथ में मिलेगा, हैं वो भी साथ लफ्ज असहाब लगा हुआ है। अल्लाह कह रहा है मा असहाबुल मशमा, ये कितने बुरे लोग हैं। अब अल्लाह बुरा कहे तो इसमें हमारा क्या कसूर है भाई। और फिर फरमाया अस्साबिकून अस्साबिकून उलाएकल मुकर्रबून, और कुछ बंदे वो हैं जो हर नेकी में सबसे आगे होते थे, इतने आगे होते थे, उलाएकल मुकर्रबून, यही तो मेरे मुकर्रब बंदे हैं। और देखिए यहां ना लफ्ज़े असहाब है मुकर्रबीन के लिए, साबिकीन के लिए ना लफ्ज़े असहाब है। पता चला जो मुकर्रबे दरगाहे इलाही हैं, जो अल्लाह के साबिकून साबिकून बंदे हैं, वो अल्लाह के मुकर्रब हैं, असहाब नहीं हैं। और इनके लिए नामा अमाल की गुफ्तगू भी नहीं है। तो साबिकून यानी सबसे आगे सबकत लेने वाले, तो यहां भी यही है कि साबिकून बिल खैरात। इमाम रजा फरमा रहे हैं कि वहां कितने लोग बैठे हुए थे और हुजूर ने क्या कहा, अय्युकुम युआज़िरुनी फी हाज़ल अम्र ले यकून अखी व वसी व वजीरी व खलीफती फी उम्मती, तुम में से कौन है जो इस दीन इस्लाम को पहुंचाने में, इसकी तबलीग में मेरा साथ देगा, मेरा मददगार बनेगा, फिर वो मेरा भाई भी होगा, मेरा वसी भी होगा, मेरा वजीर भी होगा, और मेरी उम्मत में मेरा जानशीन भी होगा। इमाम ने फरमाया बता मामून, सबसे पहले उठ के किसने दावा नुसरत किया था। आपके लिए तो बताने की जरूरत ही नहीं। यूरोपियन मुअर्रखीन ने भी यही लिखा है कि एक छोटा सा बच्चा उठा था, जहां बड़े बड़े बुजुर्ग खामोश सर झुका के बैठे हुए थे, जहां लिखते हैं कि पेन ड्रॉप साइलेंस था, है जी पिन ड्रॉप साइलेंस था, बिल्कुल अगर सुई भी गिरती तो आवाज पैदा हो जाती, इतनी खामोशी में जिस जात ने उस खामोशी को तोड़कर सबकत हासिल की है उसे अली इब्न अबी तालिब कहा जाता है। इमाम ने फरमाया और क्या सबकत चाहता है। सबसे पहले मेरे जद अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम ने खड़े होकर फरमाया अना नासिरों का या रसूल अल्लाह, अल्लाह के रसूल मैं आपकी मदद करूंगा, अना नासिरों का कहकर वादे नुसरत भी कर लिया और या रसूल अल्लाह कहकर सरकार रिसालत में आपकी रिसालत की तस्दीक और तायीद भी कर ली। तो हुजूर ने यह नहीं कहा था कि ऐ बच्चे वो बैठ जाओ। आज लोग कहते हैं ना जी ओ बचपन की बात थी, बच्चों में पहले इस्लाम लाए थे, कितने खूबसूरत बच्चे थे, या बंदा लिस्ट बना के दे दे कि भाई ये बच्चे थे जिन्होंने बचपन में इस्लाम कबूल किया, उनमें सबसे पहले अली इब्न अबी तालिब थे। बात वाजे हो रही, यानी या तो मुअर्रिख हमें कोई फहरिस्त दे दें कि भाई ये वो बच्चे थे जो बचपन में इस्लाम लाए और उनमें सबसे पहले अली इब्न अबी तालिब बच्चे थे जो इस्लाम लाए। मैं अर्ज करूँ आपकी खिदमत में कि कितना हसीन वो बचपन है जिस पर दुनिया के बुढ़ापे को कुर्बान कर दिया जाए। और रसूलुल्लाह ने ये नहीं कहा अली बैठ जाओ, ये दीन पहुंचाने की बात है कि ये बच्चों का खेल नहीं है, लेकिन रसूलुल्लाह ने आगे बढ़ के अली को सीने से लगाया और फरमाया यूहन्नास हाजा अली युन अखी व वसी व वजीरी व खलीफती वस्मऊ लह व अतीउ अमरह, ए लोगो ये अली मेरा भाई भी है, मेरा वसी भी है, मेरा वजीर भी है, तुम में मेरा खलीफा भी है, आज से इसकी हर बात सुनो और इसके हर हुक्म की इताअत करो। इमाम फरमाते आप बताओ सबकत किसने हासिल, साबिकुन बिल खैरात, इतना बड़ा नेकी का काम के दीन मुस्तफ़ा को पहुंचाने में मोहम्मद मुस्तफ़ा का मददगार बनना, इस काम में सबसे पहले सबकत किसने दिखाई। जो भी सबकत दिखाएगा वही खुदा की नज़र में मुख्तार भी होगा, मुमताज़ भी होगा, काबिल फ़ख्र भी होगा और अल्लाह का मुस्तफ़ा बंदा होगा। अजीब अजीब बातें लोग करते हैं,
अच्छा रख दें भाई, किसी और का नाम रख दें, क्यों जी? दुनिया को सच्ची बात यह है कि अली का नाम अच्छा नहीं लगता। आज भी देख लें, खुल खुल के चेहरे सामने आ रहे हैं। सोशल मीडिया ने माशाल्लाह चेहरों से नकाबें उलट दी हैं, चेहरे नजर आ रहे हैं। आज के इस दौर में लोगों को अमीरुल मोमिनीन के फजाइल पसंद नहीं आते, अमीरुल मोमिनीन का जिक्र पसंद नहीं। कहीं कोई ऐसी हदीस बयान कर दे उन्हीं में से कि जो मौलाए कायनात की फजीलत की हदीस हो, तो फौरन उस पर राफिजी का फतवा लग जाए। ये राफिजी हो गया है, ये शिया हो गया है, ये फलां हो गया है। और मौलाना तारिक जमील ने भी हदीस मनकुन तो पढ़ दी, ये फैसलाबाद कही वाक्य है, और कह रहे हैं कि मैं आपको सही हदीस सुना रहा हूं, आपके चेहरे के मैं रंग और तासुरात देख रहा हूं। हम यहां से समझ सकते हैं कि आज के दौर में किसी को इन आंखों से अली नजर नहीं आ रहे। आज कोई मिंबर गदीर पर रसूल के हाथों पर अली अलैहिस्सलाम को उठाए हुए देख नहीं रहा। 1400 साल गुजर गए इस वाक़े को, आज भी लोग ये बात सुनने को तैयार नहीं और बर्दाश्त करने को तैयार नहीं है। आज 1400 साल के बाद ये सुन के लोगों के चेहरे के रंग तब्दील हो रहे हैं। उस आलम में क्या आलम होगा जब मोहम्मद ने अली को हाथों पर उठाया हुआ होगा और कह रहे होंगे मन कुन तो मौला हो फहाज़ा अली मौला। इमाम ने फरमाया ये खुदा का इंतखाब है, ये खुदा का इंतखाब है कि साबिकून असाबिकून में सबसे पहले मेरे जद अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम का नाम आता है। और उसके बाद इमाम ने 11 मुसलसल हदीसें पढ़ी हैं, 11 हदीसों से इस्तदलाल किया है, और उसके बाद आपने फौरन ये हदीस पढ़ी है कि पैगंबर के घर में बहुत से अफराद थे। नबी के घर में कोई अफराद की किल्लत थोड़ी थी, बहुत से लोग थे हुजूर के घर में, मगर मेरे नबी ने, इमाम फरमा रहे हैं वो नबी जिसके कॉल और फेल का जिम्मा अल्लाह ने लिया है कि ना ये वही के बगैर बोलता है ना वही के बगैर कोई काम करता है, इनका कॉल भी वही इलाही, इनका हर फेल भी वही इलाही। इमाम ने फरमाया नबी के घर में बहुत से अफराद थे मगर चादर के नीचे चार हस्तियों को लिया, सिर्फ चार हस्तियों को लिया, हसन मुज्तबा को लिया, हुसैन शहीद करबला को लिया, अली ये मुर्तजा को लिया, फातिमतुज़्ज़हरा को लिया, और लेके सिर्फ इतना नहीं कि चादर के अंदर बिठा लिया बल्कि चादर के भी कोने पकड़ लिए, बैत के अंदर बैत बनाया। भाई खैमे को भी बैत कहते हैं अरब, नबुवत के बैत में एक और बैत बनाया। ये भी एहतियात था कि चादर डाल के इंतखाब खुदा दिखाया है, फरमाया इन चार हस्तियों को लेकर, और हमारे जद मोहम्मद मुस्तफ़ा ने चादर के कोने थाम कर कि कोई और अंदर आने की कोशिश ना करे, इन नमा का पूरा किला बनाकर फरमाया अल्लाहुम्मा इन्ना हाउलाए अहले बैती, परवरदिगार बस यही है मेरे अहले बैत। फरमाया ये हमारा इंतखाब है, ये खुदा का इस्तफा है, ये खुदा ने हमें चुना है इस चादर तथीर के लिए। और जब लोगों ने बार बार पूछा कि या रसूल अल्लाह आपके अहले बैत हैं कौन, तो आपने हर मकाम पे फरमाया अली व फातिमा व औलादुहुमा, अली और फातिमा और इन दोनों की औलाद। मुतअद्दिद मकामात पर सरकार दो आलम ने यही फरमाया कि मेरे अहले बैत अली हैं, फातिमा हैं और इनकी औलाद, और चादर के नीचे ली। और आयत नाजिल हुई इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिब अनकुम रिज्स अहलिल बैत व युतहिरकुम तत्हीरा। आज तर्जमे बदल देते हैं लोग, तर्जमे बदल देते कि जनाब वो भी हैं, वो भी हैं, वो भी हैं। हमें कोई मसला नहीं है, ठीक है, चाहे वहाँ नाम किसी और का रख दें कि ज़ुल-अशीरा में किसी और ने नुसरत का दावा किया था, वादा किया था, चाहे यहाँ चादर-ए-तत्हीर के अंदर किसी और को शामिल कर दें,
हमें तो कोई फर्क नहीं पड़ता ना, जो आए हुए हैं ना इन्हें कोई नहीं निकाल सकता। आए हाय जो आए हुए हैं ना अमीरुल मोमिनीन जनाब सैयदा इमाम हसन और हुसैन, इन्हें तो कोई निकाल सका नहीं। अपनी तरफ से कोशिश की कि किसी और को दाखिल किया जाए, मगर क्या किया जाए कि लफ्ज इन्नमा और नबी का कोने पकड़ लेना किसी को दाखिल होने नहीं देता। फिर भी अगर कोई बहुत ही जबरदस्ती करे, कोई ले ही आने की कोशिश करे, ले के आ तो नहीं सके, ले आने की कोशिश करे भी सही, तो माफ करना आयत इनको कबूल नहीं करती। खुदा की कसम है, आप तजिया करें कभी बैठकर तन्हाई में, आयत तथहीर को भी सामने रखें, जुलशीरा के वाक़े को भी, अमीरुल मोमिनीन के वादे नुसरत को भी सामने रखें, और जितनी आयात अहले बैत की शान में और लोग उनमें लोगों को शामिल करते हैं, आप इसका तजिया करें। खुद आयतें इनको इनके अंदर आने नहीं देती, यानी आयत का मफहूम सवाए आले मोहम्मद के किसी और को कबूल ही नहीं करता। क्यों? इन्नमा युरीदुल्लाह, बस अल्लाह का यही इरादा है, किसी और का इरादा नहीं। इससे पहले की आयात देख लें, 19 मकाम पर खवातीन की जमीरें इस्तेमाल हुई हैं, प्रोनाउन जो हैं सब खवातीन के लिए। इसके बाद भी 3-4 जमीरें आई हैं, जमा मुअन्नस की जमीरें, दरमियान में जमा मुजक्कर की आ गई है, अनकुम। घबरा तो नहीं रहे ना? इससे पहले 19 मकामात पर खिताब खवातीन से है, या निसा नबी, ए नबी की बीवियो, ए नबी अपनी अजवाज से कह दें कुल अजवाजे का, बराह रास्त खिताब नहीं है, नबी आप कह दें, कुरान है भाई, कोई हदीस नहीं है, कह दे जी ज़ईफ बातें कर रहे हैं, अपनी तरफ से घड़ के बातें करें, कुरान है, सूरह अहज़ाब है, वहां फरमा रहा है कुल अज़वाजे का, नबी अपनी बीवियों से कह दें अगर तुम्हारा इरादा यह है कि दुनिया की तरह ज़ेब व ज़ीनत करके ज़माने जाहिलियत वाली बातों की तरह जिंदगी गुजारें, तो आओ हम तुम्हें कुछ दे के रुख्सत कर दें, सलवात भेज दें मोहम्मद वाले। इन कुन्तुन्ना तरिदना हयात दुनिया, अगर तुम्हारा इरादा यह है, तुम यही चाहती हो कि दुनिया की जिंदगी बसर करें जैसे दुनिया में जिंदगी गुजारी जाती है, तो आओ हमारा नबी तुम्हें तुम्हारा हक मेहर दे देगा और सिधारें अपने घर। पढ़ लीजिए जाके आयत, ये आपका होमवर्क सही, जाके आपने खैर कई दफा पढ़ी भी होंगी, कितने मकाम पर अगर तुम ये चाहती हो, अगर ये तुम चाहती हो, अगर तुम ये चाहती हो, ये चाहती हो, ये चाहती हो, कहीं अल्लाह ने नहीं कहा तुम्हारे बारे में अल्लाह ये चाहता है, मगर जहां आले मोहम्मद की बात आई कहा किसी का इरादा नहीं, इन्नमा युरीदुल्लाह, अब बस अल्लाह का इरादा है किसी और का नहीं। जिनके बारे में अल्लाह इरादा करता है उन्हीं को अल्लाह मुंतखब करता है, या यूं कहूं कि जिन्हें अल्लाह मुंतखब करता है उनके बारे में इरादा भी खुदा करता है, कोई और नहीं कर सकता, कोई और इसमें शामिल ही नहीं हो सकता। इन्नमा युरीदुल्लाह, बस अल्लाह का यही इरादा है, लियुज़हिब अनकुम रिज़्ज़ा अहलल बैत, ऐ अहले बैत तुमसे हर किस्म के रिज़्ज़ को, ऐब को, गुनाह को, बुराई को, हराम को, मकरूह को, खिलाफ मुरुव्वत को, जो कुछ बात भी ज़हन इंसानी से गिरी हुई हो सकती है हर चीज को तुमसे दूर रखे, वयुताहिरकुम तत्हीरा, और तुम्हें वैसा पाक रखे जैसे पाक रखने का हक है। अब मुझे बताएं इसमें 14 के अलावा कौन आ सकता है? है आयत का मफहूम किसी और को बर्दाश्त ही नहीं करता, कबूल, ये खुदा का इंतकाम। इमाम ने फरमाया और चाहता है सुनना कि हमारा इफ्तखार क्या है और अल्लाह का इंतखाब क्या है हमारे बारे में? फरमाया मदीना भरा हुआ था, तवज्जो चारों बस आपकी जहमत तमाम करो, फरमाया मदीना भरा हुआ था, मक्के में भी बहुत मुसलमान हो गए थे और रसूलुल्लाह की जिंदगी का आखिरी साल चल रहा था, 9 हिजरी का वाकया है, 1 साल नबी की जिंदगी बाकी रह गई थी दुनिया में, लाखों मुसलमान हो चुके थे, लाखों मुसलमान में से
صادقین کے لشکر نے جانا تھا، عقیدہ عیسائیت کے مقابلے میں، وہ جو عیسائی کہہ رہے تھے عیسیٰ اللہ کا بیٹا ہے، امام فرما رہے لا الہ الا اللہ پڑھنے والے تو بہت تھے، قل ہو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ، پڑھنے والے تو لاکھوں ہو چکے تھے، ان لاکھوں میں سے اللہ نے محمد کے ساتھ مباہلہ میں جانے کے لیے فقط چار کا انتخاب کیا ہے، کسی اور کو نہیں لیا ہے، توحید کی بات تھی، اہل بیت کی شان کی بات نہیں تھی، توحید الہی کو بچانا تھا کہ اللہ کا تو کوئی بیٹا ہوتا ہی نہیں ہے، وہ تو لم یلد ولم یولد ہے، اس کے بیٹا کہاں سے آ جائے گا، مگر یہ خدا کا انتخاب ہے کہ قل تعالوا ندعو ابناءنا وابناءکم ونساءنا ونساءکم وانفسنا وانفسکم ثم نبتہل فنجعل لعنت اللہ علی الکاذبین۔ حبیب، اب انہوں نے قرآن کی آیتیں سنی نہیں مانے، انہوں نے سورتیں سنی نہیں مانے، انہوں نے عقلی استدلال سنا نہیں مانا، اب انہیں کہو مقابلہ میدان میں ہوگا، تم اپنے بیٹوں کو لاؤ ہم اپنے بیٹوں کو لائیں، تم اپنی نساء کو لاؤ، نساء جمع کا لفظ ہے، ابنا جمع کا لفظ ہے، تین سے شروع ہوتی ہے عربی میں جمع، انہیں کہو تم انہیں لاؤ جو تمہاری نفسوں کے مقام پر ہیں، ہم اسے لائیں گے جو میرا نفس ہوگا، پھر مباہلہ کریں گے، جھوٹوں پہ اللہ کی لعنت اترے گی۔ فرمایا کس کو لے کر گئے، لاکھوں مسلمان تھے، اور میں عرض کروں آپ کی خدمت میں ابنا کی منزل پہ کسے لے کے گئے، امام حسن حسین، ٹھیک ہے، رسول اللہ کا اپنا سگا سلبی بیٹا موجود تھا، نہیں نوجوانوں سے کہہ رہا ہوں جائیے گوگل پہ لکھئے ابراہیم ابن محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ان کی پوری ہسٹری آ جائے گی، 18 مہینے کے ہو کے یہ فوت ہوئے ہیں، رسول اللہ کو اللہ تعالیٰ نے آخری عمر میں بیٹا عطا فرمایا جناب بی بی ماریہ قبطیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، ٹھیک، اس بچے کی بڑی حفاظت کی رسول خدا نے، اور اس زوجہ کی بھی بڑی حفاظت کی، یہ تو اب نبی بتا سکتے ہیں کہ خطرہ کہاں کہاں سے تھا، جہاں اور 9-10 کو رکھا ہوا تھا وہاں بی بی ماریہ قبطیہ کو نہیں رکھا، آج بھی مدینے میں محلہ عوالی موجود ہے، جو لوگ مدینے گئے وہاں امام بارگاہ، امام حسن مجتبیٰ کا باغ ہے، وہاں شیعہ آبادی رہتی ہے، آج بھی اس دور میں بھی محبان آل محمد رہتے تھے، آج بھی وہاں شیعہ یعنی امیر المومنین کا محلہ کہلاتا ہے، کسی ٹیکسی ڈرائیور کو کہنا میں نے عوالی جانا ہے، وہ پوچھیں گے انتا جعفری، تم شیعہ ہو جعفری ہو، عوالی محلے میں محبان آل محمد کے گھروں میں سے ایک گھر لے کے رسول خدا نے بی بی ماریہ قبطیہ اور ان کے بیٹے کو وہاں رکھا، اور روزانہ شام کو اپنے بیٹے کو پیار کرنے جایا کرتے تھے، ادھر نہیں رکھا، نبی بتا سکتے ہیں خطرہ کہاں سے ہے، مباہلہ جب ہوا ہے 9 ہجری 24 ذی الحج، جناب ابراہیم جو رسول خدا کے بیٹے تھے یہ موجود تھے، زندہ تھے، توجہ فرمانے، 10 ہجری میں ان کی رحلت ہوئی ہے، 9 ہجری میں جب مباہلہ ہوا تو جناب ابراہیم ابن رسول خدا موجود تھے، اللہ نے 63 سال کی عمر میں 62 سال کی عمر میں بیٹا دیا، خدا نے قدرت دکھائی، لوگوں نے کیا کہنا تھا، رونا تو اسی بات کا ہے، لوگوں نے کیا کہنا تھا، گھروں سے اپنے گھر سے آواز بلند ہو رہی تھی، بوڑھے ہو گئے اسی لیے تو اولاد نہیں ہو رہی، مگر اللہ تعالیٰ نے 62 سال کے آخری سال کے یعنی آخری عمر میں جناب ماریہ قبطیہ سے بیٹا دے کے بتایا، ہم جب مشیت سمجھتے ہیں تو محمد کو بیٹا دیتے ہیں، اور جب مشیت نہیں ہوتی ہے تو نہیں دیتے ہیں، ٹھیک ہے، لیکن بعد میں وفات پا گئے اور مباہلہ کے دن موجود تھے، تو جب اللہ نے کہا قل تعالوا ندعو ابناءنا وابناءکم، تم اپنے سارے بیٹوں کو لاؤ، ہم اپنے سارے بیٹوں کو لائیں گے، تو جناب حسنین کریمین کو لے گئے تو اپنے بیٹے کو بھی لے جاتے، 3 کا عدد بھی پورا ہو جاتا، اور عربی کی جمع پر مفہوم کا اطلاق بھی ہو جاتا، مگر اپنے بیٹے کو نہیں لے کر گئے، حسن اور حسین کو لے کر گئے، جی آخر کوئی تو وجہ ہوگی نا،
वजह ये अजीजा ने मोहतरम कि इसी अकीदे तौहीद को कि खुदा का कोई बेटा होता ही नहीं और ना कभी क़यामत तक हो सकेगा, इस अकीदे को बरकरार रखना था तो रसूल खुदा उन हस्तियों को लेकर गए जिनकी नस्ल ने क़यामत तक जाना था। शायद मैं वजाहत नहीं कर सका। देखिए इस अकीदे को रख रहे हैं क़यामत तक, ईसाई तो रहेंगे ना, वो ईसाई बड़े चालाक थे, मुबाहला नहीं किया, चले गए। उन्हें पता था कि ये वो चेहरे आ रहे हैं कि अगर इन्होंने बददुआ कर दी तो ईसाइयत की नस्ल जमीन पर बाकी नहीं रहेगी, तो मुबाहला नहीं किया, बच के निकल गए, जिजिया देना कबूल किया ताकि ईसाइयत बच जाए। तो ईसाइयत बची हुई है, आज भी ईसाई मौजूद हैं और रहेंगे, हजरत ईसा के आने का वो भी इंतजार कर। लेकिन उनके दिलों में आज भी ये है, किसी भी ईसाई से पूछ लें वो ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह का बेटा मानते। तो किसी दौर में भी अगर मुबाहला करना पड़ जाए तो हसन और हुसैन जाएंगे अबना की मंजिल पर, या वो जाएंगे जो हसन और हुसैन की जगह नबी के बेटे कहलाएंगे। और मेरा नबी जानता था कि इब्राहिम ने तो कुछ अरसे के बाद फौत हो जाना है, इसने तो जवान होना ही नहीं है, इसकी तो नस्ल चलनी नहीं, मैदान में उन बेटों को लेकर जाना है जिनके बेटे कयामत तक जमीन पर आते रहेंगे। लिहाजा अपने बेटे को नहीं लेकर गए, उस जात के बेटों को लेकर गए जिसे अनफुसना की मंजिल पे लेके जाना था, और निसा की मंजिल पर जनाब सैयदा को लेकर गए और अनफुसना की मंजिल पर। फिर मामून पूछता है आपको ये फख्र है कि हसनैन गए मुबाहला में? फरमाया नहीं ये फख्र नहीं, तवज्जो चाह रहा, फरमाया ये फख्र नहीं। कहा फिर ये फख्र है कि फातिमा जहरा को लेकर गए? कहा ये भी फख्र नहीं। कहा फिर फख्र किस बात पर है? इमाम ने फरमाया अनफुसना के लफ्ज पर, इसलिए कि अली इब्ने अबी तालिब को नबी अपना नफ्स बना कर ले गए। अगर पहला अली पहला नफ्स है तो मैं आठवां रजा आठवां नफ्स बनूंगा। हम सब अनफुसना की मंजिल पर हैं, हम बारह के बारह अनफुसना की मंजिल पर हैं। ये अल्लाह का इंतखाब है। पैगंबर इमाम इब्न रज़ा अलैहिस्सलाम ने मजीद आयात की भी तशरीह और तिलावत फरमाई और अल्लाह का इंतखाब बताया और फरमाया लाखों में थे मगर उन लाखों में से चार को लेकर रसूल खुदा गए, इसलिए कि पूरी रूए ज़मीन पर वही चार हस्तियां थीं जो सदाकत में मोहम्मद मुस्तफ़ा के बराबर हस्तियाँ थीं। और आप जानते हैं कि वहाँ हसन को उंगली थाम के लेके गए और सैयद शहदा को गोद में उठाया। नबी ने बताया कि जब मैदान में आया जाता है तो जो सबसे छोटा हो उसे गोद में लेके आया था। अजीजों ये करबला के शुहदा भी अल्लाह का इंतखाब है, शुहदाए करबला किसी और का इंतखाब नहीं है, शुहदाए करबला भी खुदा का इंतखाब है, ये भी अल्लाह के चुने हुए बंदे हैं। ये चुने हुए हैं तो जो भी इमाम करबला के बाद करबला जाता है शहदाए करबला को भी कहता है बे अभी अंतुम व उम्मी, मेरे माँ बाप तुम पर कुर्बान हो जाए। बस अजीजों जिक्र आ गया है सबसे छोटे का, तो बस दो जुमले उस जात के बारे में जो करबला में सबसे छोटा था, वो भी खुदा का इंतखाब है और वो सैयदुश्शहदा का इंतखाब भी है। किसी को इमाम गोद में लेके नहीं गए, अली अकबर खुद गए, ओनो मोहम्मद खुद गए, कासिम खुद गए, हजरत अब्बास खुद गए, उनके भाई खुद गए, यावर व अंसार खुद गए, मगर हुसैन का इंतखाब यह है कि अली असगर को गोद में लेके गए। शबे जुमा है, बीबी रुबाब को पुरसा दे यहाँ और इसका सवाब इन मरहूमीन को इसाल करें जिनके लिए मजलिस है। गए ले गए, पानी का सवाल किया। देखिए जनाब अकबर की शहादत कितनी अजीम शहादत है, कोई बर्दाश्त कर सकता?
यानी आज भी कब्र इमाम हुसैन पर पाबंदी है कि कोई अली अकबर की शहादत ना पढ़े और इमाम के रोजे पर नहीं पढ़ी जाती। ठीक, मगर अकबर शहीद हुए ना, जनाजा उठाने के लिए मौला ने आपको पैगाम नहीं भेजा, ये नहीं कहा शियो आकाश तुम करबला में होते तुम देखते मैंने अकबर का जनाजा कैसे उठाया। जज़ाकुम रब्बुकुम, खुदा सवाए गमे हुसैन के किसी गम में ना रुलाए। हजरत अब्बास की शहादत, जिनके गिरने पर फरमाया अब्बास मेरी कमर टूट गई, मगर इमाम ने यह नहीं फरमाया शियो काश तुम होते देखते मैंने अब्बास के बाजू कैसे उठाए थे। और मोहम्मद कासिम की लाश के टुकड़े चुने, इमाम ने हमें याद नहीं किया, मगर अल्लाह जाने वो जनाब अली असगर की शहादत कितनी अजीम शहादत थी, कितना अजीम इंतखाब था कि इमाम फरमा रहे ले तकुम फी यौम आशूरा जमीअन तंजुरूनी कैफा अस्तस्की लितिफ्ली फअबौ अन यरहमूनी, ए मेरे शियो काश तुम रोजे आशूर करबला में होते और देखते कैसे मैंने असर के लिए पानी मांगा, मगर उन्होंने रहम खाने से इनकार कर दिया। अजीजों, जिसने सारी जिंदगी लोगों को दिया हो, जिसने सारी जिंदगी लोगों को कुछ बख्शा हो, उसे खुद कुछ मांगना पड़ जाए तो सबसे बड़ी मुसीबत है, और वो भी पानी जैसा सवाल, मगर देने से इनकार कर दिया, पानी के बदले में तीर आया और जनाब अली असगर का गला एक कान से दूसरे कान तक कट के रह गया। जब असगर को लेके गए तो भी इमाम ने अबा में छुपाया हुआ था, क्यों? गर्मी बहुत ज्यादा थी करबला में, रोजे आशूर गर्मी बहुत ज्यादा थी, शहजादे को अपनी अबा के दामन में छुपाया कि जहरा की नन्नी सी कली है गर्मी बर्दाश्त नहीं कर सकती। और जब लेके आए, जब जनाजा लेकर आए तो भी अबा में छुपा के लाए, इसलिए कि माँ को कैसे दिखाएं, माँ कैसे बर्दाश्त करेगी। हर जनाजा लेके इमाम खैमे के अंदर गए हैं, मगर अली असगर का जनाजा लेके खैमे में नहीं गए, बीबी रुबाब को दरवाजे पर बुलाया है, रुबाब को दरवाजे पर बुलाया, शहजादी आई है गर्दन झुकाई हुई है, इमाम ने पूछा रुबाब मैं कौन हूं, बेटे को छुपाया हुआ है और पूछ रहे हैं रुबाब मैं कौन हूं, शहजादी सर झुकाए हुए कह रही आप मौला हैं, आप मेरे वाली और सरपरस्त हैं। कहा रुबाब मेरे चेहरे की तरफ देख, अब जो चेहरे पे देखा तो खून मला हुआ है, समझ गई मेरा बेटा शहीद हो गया। कहा जहरा के लाल ये तो एक असगर था, अल्लाह मुझे और बेटे देता उसे भी कुर्बान कर देती। इमाम ने कहा ले ले अपने असगर को ले, मगर साथ जुमला फरमाया रुबाब खामोश रहना। अल्लाह अकबर, बस आखिरी जुमले सुने और इल्तमासे दुआ, कहा रुबाब खामोश रहना सब्र करना। रुबाब खामोश हो गई, रुबाब की आंख से एक आंसू भी ना निकला। कहा रुबाब चलो मैं चाहता हूं अपने बेटे को दफना दूं। खुदा किसी पर यह मजलूमियत न लाए कि मां ने बेटे का जनाजा उठाया हुआ हो, कभी नहीं देखा होगा आपने दुनिया में कि मां ने बेटे का जनाजा उठाया है और दफनाने जा रही है, मगर यह रुबाब का हौसला है कि अपने अकलौते अली असगर का जनाजा उठाया हुआ है और बाप अपनी तलवार से कब्र खोद रहा है। किस दिल से मौला ने अपने शशमाहे को गर्म रेत पर लिटाया होगा और फिर ऊपर से रेत डाल के कब्र बंद कर दी। मां देख रही है मगर खामोश, रुबाब खामोश है, मौला से वादा किया खामोश रहूंगी। शाम गरीबा से पहले उमर साद ने कहा एक बच्चा भी हुसैन लाए थे, उसका सर मुझे नजर नहीं आ रहा। कहा दफना दिया गया था, कहा मुझे उस बच्चे का सर भी चाहिए। नेजों से जमीने करबला छलनी की गई, असगर का जनाजा निकाला गया, मां ने देखा मेरे बेटे का जनाजा नोके नेजा पर है, मगर रुबाब खामोश है। मां को दिखा के जालिम ने सरे असगर को जुदा किया, मगर मां खामोश है। करबला से चली गई कूफा, शाम की मंजिलें, दरबार, बाजार, कैद खाने में रही, रुबाब खामोश। कैद खाने में 3.5 साल की बेटी की शहादत हो गई, मां खामोश है। जिंदान में सकीना की कब्र बनते हुए देखी, मगर रुबाब खामोश है।
कैद से आजाद हुए रुबाब खामोश, बीबियां वापस करबला में आ गईं रुबाब खामोश है। तीन दिन के बाद इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने फरमाया अब हम मदीने की तरफ जाएंगे, जनाबे रुबाब खामोश हैं। सारी बीबियां सवार हो गईं। जब चलने के लिए जनाबे ज़ैनब ने अपने भाई की कब्र की तरफ देखकर आखिरी सलाम करना चाहा, अभी भी ने हाथ उठाया अस्सलामु अलैक या अबा अब्दुल्ला, अब जो देखा एक बीबी कब्र हुसैन से लिपटी हुई है, जज़ाकुम रब्बुकुम, एक बीबी कब्र हुसैन से लिपटी हुई है। बीबी उतरी, इमाम ज़ैनुल आबिदीन उतरे, जाके देखा भाभी रुबाब बैठी हुई है। जनाबे ज़ैनब ने देखा भाभी रुबाब सैयदुश्शुहदा की कब्र से लिपटी हुई है। बीबी पूछती है भाभी क्या आप मदीने नहीं जाएंगी? अब जनाबे रुबाब जो अब तक खामोश थी बोली, कहा शहजादी मुझे माफ करना, मेरी एक बेटी थी जो जिंदान में रह गई, मेरा एक बेटा था जो करबला में है, मेरा एक सरपरस्त था जो प्यासा शहीद हो गई, ये कब्रे हुसैन है, मुझे यहीं रहने दो, मैं कब्रे हुसैन की मुजावर बन के यहीं बैठी। इलाही व रब्बी व सैयदी व मौलाई, परवरदिगार इस ज़िक्र को कबूल फरमा, परवरदिगार इस मजलिस को कबूल फरमा, हम सबको शहदाए करबला की ज़्यारत नसीब फरमा, ज़्यारत सैयद व शहदा की शहादत अता फरमा, हज उम्रे की शहादत अता फरमा, हमारे शब जुमा परवरदिगार हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा, तमाम मरहूमीन की मगफ़रत फरमा, बिलखसूस जिनके लिए मजलिस है, और ईरान के जो सदर शहीद हुए हैं उनके साथियों की आज पहली रात है, परवरदिगार उनके दर्जात को बुलंद फरमा, बीमारों को शफा अता फरमा, फ़िलिस्तीन के मुसलमानों की नुसरत फरमा, बीमारों को शफा अता फरमा, मकरूज़ीन के कर्ज़ अता फरमा, मोमिनीन की हाजात को पूरा फरमा, हमारे आका व मौला के ज़हूर में ताजील फरमा, हमें उनकी दुआओं में शामिल फरमा। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम, आमीन या रब्बल आलमीन, बिहक़ मुहम्मद व आलिल मासूमीन, रहमल्लाहु मन यक़रा अल फातिहा, बिस्मिल्लाह।